बच्चे सहन नहीं कर पा रहे हैं वो दवाइयाँ। बताइए, जबकि 2 ml कितना होता है? 2 ml 4 बार भी दिया मैंने, 8 ml होता है मात्र। उतने में बच्चे की किडनी ने फंक्शन करना बंद कर दिया। हम तो उसको बुखार ठीक कराने ले गए थे, उन्होंने तो हमारी बच्ची को ही तो फिर उन्होंने 2-3 दिन की गोली दवाई दी है, सायरप वगैरह दिए, तो उससे तो उसका बुखार ठीक हो गया, लेकिन यूरियन बंद हो गई और उस बॉडी में सूजन आने लगी, बेहोश रहने लगा, सुस्त टाइप से। सब कुछ दांव पे लगा देंगे, लगा भी दिया। ऑटो बेच दिए, हमारी सास के जेवर थे वो बेच दिए, मेरे कान के बेच दिए, सब बेच दिए हम लोगों ने, मगर वो नहीं बच पाया। ये है क्या अभी? ये जो सिरप बनता था वो तमिलनाडु में बनता था, एक कांचीपुरम जगह है वहाँ पर। उन्होंने अपना टेस्टिंग कराया और उसमें फिर वो आपको पता है कि कोल्ड ड्रिफ्ट सिरप में जो डाईइथिलाइन ग्लाइकोल जो सब्सटेंस है वो 48.6% पाया गया, जो कि 0.1% से भी कम होना चाहिए। तीन ड्रग इंस्पेक्टर्स जो हैं वो सस्पेंड हुए हैं और जो ड्रग कंट्रोलर थे उनको भी हटाया गया है, जो ऑब्वियसली कहीं ना कहीं कुछ कमी किसी लेवल पे रह ही गई होगी। मैं ये कह रहा था कि 420 वाले मामले में